आजकल ट्विटर पे बहुत ज़्यादा एसी का वो चल रहा है ट्रेंड कि मैकेनिक आ रहा है, गैस का प्रॉब्लम बोल के निकल जा रहा है। ये देखो, इसका फ़ैन मोटर ख़राब था, 1100 रुपये में गोदरेज का फ़ैन मोटर लेकर आए और लगा दिए भाई, मस्त कूलिंग कर रहा है। मैंने गैस का भी प्रॉब्लम नहीं बताया, कुछ नहीं बताया। बेकार दिया मैनू डर जिया लगदा ए, दिल टुट ना जाए बेचारा। तेरे यार बथेरे ने, मेरा तू ही है बस यारा। तेरे यार बथेरे ने, मेरा तू ही है बस यारा। ना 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 na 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 na